अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबके। मैं हूं नबीला इमरान सिस्टर्स कुज़ीन से। आज आपके लिए लाई हूं एक मज़ेदार और ख़ास डिश। यकीन माने जायका ऐसा कि दिल खुश हो जाए, जो खाए बस वाह वाह ही करे। यह है सिस्टर्स कुज़ीन का वादा आपसे, जहां हरने वाला कहेगा मज़ेदार। आज हम बनाने जा रहे हैं बटर गार्लिक प्रॉन्स। सबसे पहले हमने बटर को मेल्ट कर लिया है। मेल्ट करने के बाद हम इसमें चॉप गार्लिक डालेंगे। गार्लिक को हमने अच्छे से बिल्कुल लो फ्लेम पे जो है वो गोल्डन ब्राउन सा कर लेना है। वैसे झींगे सिर्फ मज़ेदार ही नहीं बल्कि सेहत के लिए भी बेहतरीन है। ये प्रोटीन से भरपूर है, ओमेगा 3 दिल को मजबूत बनाता है और विटामिन B12 खून के लिए बेहतरीन है। और मक्खन जिस्म को तवानाई देता है और खाने का जायका दोबारा कर देता है। अब हमारे बटर में जो है वो गार्लिक चले गए थे, वो गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इसके बाद हम शामिल कर देंगे इसमें प्रॉन्स। प्रॉन्स को हमने एक मिनट के लिए फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पे, ताकि इसका जो अपना पानी है वो खुश्क हो जाए। उसको आपने उस पानी को ड्राई करना है, वरना आपके प्रॉन्स में स्मेल रह जाएगी। इसको ड्राई करने के बाद हम इसके अंदर जो चीज़ें शामिल करेंगे, कुछ भी नहीं जाएगा, सिर्फ काली मिर्च और कुटी मिर्च जाएगी लाल। उसके बाद 2 से 3 टेबल स्पून आपका पानी चला जाएगा और आप इसको कवर करके कुक होने के लिए रख देंगे। अगर आपको ये मज़ेदार सी रेसिपी सिस्टर्स कुज़ीन की पसंद आई हो तो लाइक करना और शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ज़रूर सब्सक्राइब कर लें चैनल को, वीडियो को लाइक कर लें और कमेंट में मुझे लाजमी बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, क्योंकि आपकी दुआओं और सपोर्ट के बगैर ये सफ़र मेरा नामुमकिन है। तो प्लीज़ दुआओं में याद रखिएगा, सिस्टर्स कुज़ीन के साथ जुड़े रहिएगा। हमारे प्रॉन्स रेडी हैं, बटर पूरा अलग हो चुका है। अब हम इसको गार्निश करेंगे हरे धनिए से। खूब सारा चॉप किया हुआ हरा धनिया आपने इसके ऊपर डाल लेना है और फिर इसको 1 मिनट के लिए टॉस करके अच्छे से पका लेना है। खाने का असल मज़ा तभी है जब दिल भी खुश हो। उम्मीद है आपको ये डिश पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह आपको सेहत और खुशियाँ दे। अल्लाह हाफ़िज़।